हे गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हो आप सभी? आई होप आप सब ठीक होंगे। तो अभी आपको पता है कि सर्दियों का टाइम हो चुका है और हर किसी को सर्दी जुकाम लगा ही रहता है। और जो छोटे बच्चे होते हैं उनको तो ज़्यादातर होता ही रहता है, क्योंकि छोटे बच्चे होते मानते नहीं हैं और सर्दी जुकाम लगा ही रहता है उनको। उनका इम्यून सिस्टम होता है वो भी थोड़ा सा वीक होता है बच्चों का, तो इसलिए जल्दी जल्दी से सर्दी जुकाम हो जाता है। तो आज मैं आपको बताने वाली इस वीडियो के अंदर कि आप घर बैठे कैसे अपने बच्चों को सर्दी जुकाम से छुटकारा पा सकते हैं। देखिए, आपको डॉक्टर से दवाई नहीं दिलवानी तो अच्छी बात है, बच्चे का इम्यून है जो स्ट्रॉन्ग रहेगा, लेकिन आपको किस कंडीशन में डॉक्टर से दवाई दिलवानी चाहिए वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। तो वीडियो बेसिकली बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है, तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिए और वो सारी फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि ये वीडियो आप सभी के लिए, आपकी फैमिली के लिए, सबके लिए हेल्पफुल है, क्योंकि बच्चे सभी के घर में हैं। और वीडियो पसंद आती तो वीडियो को लाइक करना है, और साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना है, क्योंकि आपको तभी पता चलेगा मैं कोई न्यू वीडियो डालूंगी आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। पहले बात करते हैं पहले ट्रीटमेंट की, पहले उपचार की। तो सबसे पहले अपने बच्चे को ब्रेस्ट मिल्क जरूर दें। जरूरी नहीं कि आपके बच्चे को सर्दी जुकाम हो या आपके बच्चे को कोई भी बीमारी हो, तो सब जो ब्रेस्ट मिल्क होता है आप ज़रूर दीजिए अपने बच्चे को। अगर आप नॉर्मली भी नहीं करवा पाते अपने बच्चे को ब्रेस्ट मिल्क, आप कहीं जॉब पे जाते हो या कुछ भी, तो उस टाइम पर अपने बच्चे को ब्रेस्ट मिल्क ज़रूर दीजिए, क्योंकि ब्रेस्ट मिल्क के अंदर क्या होता है, ऐसी एंटीबॉडीज होती है जो हमारे बच्चे को ठीक करने में है बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। आपका बच्चा वैसे भी कभी बीमार होता है तो उसको ब्रेस्ट मिल्क ज़रूर दीजिए, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा लाइट होता है। और एक रिसर्च से पता चला है कि जो बच्चे मतलब जो पहले साल के जो पहला साल होता है उसके अंदर जो बच्चे ब्रेस्ट मिल्क लेते हैं, वो जो दूसरे बच्चे होते हैं जो कि फॉर्मूला मिल्क लेते हैं या कोई भी सॉलिड लेते हैं, उनसे ज़्यादा फिट रहते हैं। तो कोशिश कीजिए कि आपके बच्चे को अगर सर्दी जुकाम है तो ब्रेस्ट मिल्क ज़रूर करवाइए। उससे क्या होगा कि आपका बच्चा जो ठीक होने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। जो ब्रेस्ट मिल्क होता है वो अपने बच्चे के, आपके बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, वो एक दवाई का काम करता है। तो कोशिश कीजिए आपका बच्चा भी चाहे बीमार हो चाहे किसी बीमारी से हो, तो आपको उसको ज़रूर ब्रेस्ट मिल्क ज़रूर देना है। अब बात करते हैं सेकंड टिप की। देखिए, सेकंड टिप है आसान है। जब हमें भी बड़ों को सर्दी जुकाम होता है तो हम क्या करते हैं, स्टीम लेते हैं, हम भाप लेते हैं। तो ऐसे ही हमें बच्चों को नॉर्मली भाप देनी है। तो मतलब बच्चों को हम डायरेक्ट ऐसे भाप नहीं दे सकते। हम बड़े क्या करते हैं कि पतीले के अंदर पानी गर्म करते हैं और फिर अपना मुंह ढककर उससे भाप ले लेते हैं, जो हमारा अंदर का सारा सिस्टम वो खुल जाता है। लेकिन जो छोटे बच्चे होते हैं उनको हम ऐसे स्टीम नहीं दे सकते। तो उसके लिए दूसरा तरीका है, आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा, 200-250 के आसपास स्टीमर आता है, आप वो ले लीजिए। उसमें आपको थोड़ा सा वहाँ पर लिखा होता है इतना पानी डालना है, और उसके बाद आपको उसको बाथरूम में या अपने कमरे के अंदर आप उसको बंद कर लीजिए। तो आपके जो कमरे के अंदर या बाथरूम के अंदर बिल्कुल भाप ही भाप हो जाएंगे, और वहाँ पर अपने बच्चे के साथ 10 से 15 मिनट तक आप खेलिए, उसको कुछ भी खिलाइए, कुछ भी कीजिए। उससे क्या होगा, जो भाप होती है उसके अंदर चली जाएंगे और बच्चे का जो अंदर का सिस्टम है सारा वो खुल जाएगा और बच्चा अच्छे से सांस ले पाएगा। अब हम बात करते हैं तीसरे उपचार की, जो कि बहुत ही अच्छा है, बहुत ही बेनिफिशियल है। वो है कि अपने बच्चे को मसाज करनी। अब मैं बताती हूँ कि आपको मसाज वाला तेल बनाना कैसे। आपको क्या करना है कि एक कटोरी के अंदर सरसों का तेल लेना है और उसको गर्म कर लेना है अच्छे से। जब वो मतलब गर्म ऐसा हो जाए कि जैसे गर्म होकर वो पूरा खोलता है ऐसा हो जाए, तो उसके बाद आपको उसके अंदर 2 से 3 कलियां लहसुन की डालनी है। और जो लहसुन थोड़ा सा ब्राउन हो जाए, देखिए आपको ध्यान रखना है कि आपको जलाना नहीं है बिल्कुल भी, हल्का सा जब ब्राउन हो जाए तो उसके बाद उसके अंदर आपको आधा चम्मच अजवाइन डालनी है। आपको इन तीनों को अच्छे से मिक्स करना है, और इनको ध्यान रखना है कि आपको इनको तीनों चीज़ों को जलाना नहीं है, हल्का हल्का ब्राउन करना है। और उसके बाद आपको उसे गैस को बंद कर देना है। और उसके बाद जब आपका जो तेल होता है वो थोड़ा हल्का हल्का गर्म रह जाए, देखिए आपको अपने बच्चे के जो मालिश करनी होती है वो आपको अब जलते हुए तेल से नहीं करना है, क्योंकि बच्चे की जो स्किन होती है बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है। आपको क्या करना है कि बिल्कुल हल्का गर्म हो जाए, मतलब जो बच्चे को सहन कर सके, बिल्कुल हल्का हल्का गर्म बोलते हैं उसको। उससे आपको बच्चे की मसाज करनी है। आपको मसाज कहाँ पे करनी है, बच्चे की जो छाती होती है वहाँ पर, बच्चे की बैक पर मतलब पीठ पर, और आपके बच्चों के हाथों पर, और बच्चों के जो पैर के तलवे होते हैं उनके ऊपर आपको अच्छे से मसाज करनी है। और बच्चे के नाखून पर भी आपको अच्छे से मसाज करनी है। उससे क्या होगा, आपको बच्चे के पूरे हाथों पर पैरों पर जरूर करनी है, क्योंकि बच्चे की जो वेंस होती है वो यहाँ से कनेक्ट होती है, और इससे बच्चे की जो अच्छे से मसाज हो जाएगी, और जो बच्चे को ठंड होती है उससे भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी।
लेकिन इस उपचार को करने के बाद आपको एक बात का ध्यान रखना है, जो बच्चे की मसाज होती है तलवों पे करने के बाद बच्चे को जुराब पहनाकर सुला देना है आपको। और ध्यान रखना है कि आपको 1 से 2 घंटे के अंदर आपको पंखा बिल्कुल भी नहीं चलाना है और एसी वगैरह तो बिल्कुल भी नहीं। अगर आप होते हैं कि आपको एसी के अंदर सोना भी है तो आपको 1 से 2 घंटा के बाद ही एसी ऑन करना है। आप अपने बच्चे के लिए इतना तो कर ही सकते हैं कि आप उस दिन 1 या 2 दिन जितने भी दिन आप उसको मसाज करें, आप जो पंखा होता है वो जो ना चलाएं और ना ही एसी चलाएं। उससे क्या होगा, जो बच्चे को हम मसाज दें वो गर्म होते और ऊपर पंखा चलता तो बच्चे के ऊपर उल्टा पड़ जाएगा। तो आपको ध्यान रखना है कि आपको पंखा एसी कुछ भी ऑन नहीं करना, कमरे को बंद कर लेना है, तभी आपको बहुत ज़्यादा अच्छा फ़ायदा देगा। अब बात करते हैं फोर्थ की। तो फोर्थ है कि आपको बच्चे को सिकाई करनी है आपके बच्चे की। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, कोई भी कपड़ा है आपके घर के अंदर हैंग की है या आपका कोई भी दुपट्टा है, उसको आपको गर्म कर लेना। गर्म आप कैसे कर सकते हैं, आपके घर पर प्रेस होगी, आपको प्रेस से उसे अच्छे से गर्म कर लेना है और उसके बाद थोड़ा सा वेट कीजिए कि वो हल्का गर्म रह जाए कि हमें जो बच्चे की स्किन है अच्छे से बच्चे को सुलहा सके। तो तब वो हल्का गर्म रह जाए तो उसके बाद आपको उसकी सिकाई करनी है छाती के अंदर और पीठ के अंदर। उससे क्या होगा, जो बच्चे के अंदर बलगम जमा होता है वो उसका पिघल जाएगा और बच्चे को जो छाती होती है वो रुकनी बंद हो जाएगी। अगर आपको ऑयल मसाज के बाद इसे ट्राई करते हैं तो ये बहुत ही आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है आपके बच्चे के लिए। तो ये ज़रूर ट्राई कीजिए, इससे बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। और नेक्स्ट और बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, अपने बच्चे को डेली मसाज दें। देखिए जो जिनको पता होता है वो अपने बच्चे को डेली मसाज करते हैं क्योंकि उससे बच्चों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। तो आप कोई भी कोकोनट ऑयल या कोई भी ऑयल यूज कर सकते हैं। बच्चों के आते हैं हिमालय वगैरह के, जॉनसन बेबी के भी ऑयल आते हैं बॉडी मसाज के लिए स्पेशल, लेकिन कोकोनट जो ऑयल होता है वो बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। आपको क्या करना है, जो कोकोनट ऑयल होता है उसको हल्का सा गर्म करना। आपको किसी भी बच्चे को कोई भी मसाज दे उसको हल्का सा गर्म कर देना। लेकिन मैं आपको फिर बोल रही हूँ कि बच्चे को कुछ भी ज़्यादा गर्म नहीं देना है क्योंकि बच्चे की स्किन क्या होती है बिल्कुल सेंसिटिव हो जाती है और जल्दी जल जाती है। ऐसा आपको ऐसी मसाज करनी है, मतलब ऐसे ऑयल से मसाज करनी है, कुछ भी गर्म दे जो बच्चे को आसानी से सुलहा सके। आपको ज़्यादा गर्म चीज़ों से नहीं देनी है। तो बच्चे को मसाज कीजिए आप अच्छे से उसकी बॉडी पर, उससे बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। और उसके बाद आपको उसे हल्का गुनगुने पानी से उसे नहला दीजिए। उससे क्या बच्चे के सारे टॉक्सिन वगैरह भी बाहर निकल जाते हैं, बच्चा फ्रेश फील करता है, अच्छा रहता है बच्चे को। लेकिन एक बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना, अगर आपको बच्चे को बुखार है या सर्दी जुकाम है तो इस टाइम को आपको बच्चे को नहीं नहलाना। आप नॉर्मली स्पंज से बच्चे को साफ़ कर सकते हैं, आपको बच्चे को नहलाना नहीं है। और आपको स्पंज से साफ़ कैसे करना है, आप क्या कर सकते हैं, गर्म पानी के अंदर थोड़ा सा नींबू डाल लेना है और उसके बाद बच्चे को साफ़ करना है। नींबू से क्या था, बच्चे का सारा जो भी डार्ट वगैरह जो भी होते हैं वो अच्छे से साफ़ हो जाती है और बच्चा फ्रेश फील करने लगता है। नेक्स्ट टिप है कि जब भी बच्चे को सर्दी जुकाम होते हैं तो आपको लिक्विड बच्चे को ज़्यादा दे। क्या होता है, जब हम भी बीमार होते हैं तो हमारा कुछ खाने का मन नहीं करता, तो बच्चों के साथ भी ऐसा ही होता है। तो आप उसको जितना हो सके आप उसे लिक्विड दिए। लिक्विड में जैसे हमको सर्दी जुकाम होते हैं हम सूप वगैरह लेते हैं, तो ऐसे आप बच्चे को सूप दे सकते हैं। जो वेजिटेरियन है वो मतलब आपके जो टमाटो सूप हो गया, पालक का सूप हो गया या अदर वेजिटेबल होती है उनका सूप बच्चे को जरूर दे। हल्का गुनगुना हो तब उसको आपको अच्छे से सूप देना। वो सूप बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है, बच्चे की जो बलगम वगैरह होती है उसको अच्छे से साफ़ कर देता है। और जो नॉन वेजिटेरियन है उनके लिए जो चिकन का सूप होता है वो बिल्कुल दवाई माना जाता है, बहुत ज़्यादा जल्दी ठीक हो जाता है। लेकिन जो वेजिटेरियन है वो पालक का सूप दे सकते, टमाटो का सूप दे सकते हैं, हल्का गुनगुना दे। और साथ ये जो टिप है ये उन बच्चों के लिए जो 6 महीने से ऊपर हो चुके हैं, जिन्होंने खाना शुरू कर दिया है। और साथ ही अगर बच्चे को पानी भी पिलाना है तो वो हल्का गुनगुना पानी पिलाएं। और नेक्स्ट है सैलिन ड्रॉप्स। देखिए ये आपके पास ज़रूर होना चाहिए, ज़्यादा महंगा भी नहीं आता है। देखिए ये है, ये मेरे पास है और ये बच्चों वाला है, ये बड़ों वाला है। ये सिर्फ 80 रुपये का है ये, और ये कुछ नहीं है, सिर्फ नमक का पानी है इसके अंदर। ये बहुत ही अच्छा रहता है। अगर आपके बच्चे की नाक बंद है तो आपको पता है ये तब लेकर आए थे, तब नोवी को जुकाम हो चुका था। तो नोवी क्या करता था कि सोता था साइड में तो रात को उठ कर रोने लग जाता था, क्योंकि बच्चे की जो नाक होती है वो रुक जाती है और बच्चे को इतना पता नहीं होता कि क्या करना है, और छोटे बच्चे तो कुछ नहीं कर पाते। तो उसके लिए हमने ये ली थी, सैलिन ड्रॉप्स होती है ये फास्ट रिलीफ देती है बच्चे को। जो आपको इसे क्या यूज कैसे करना है मैं आपको वो बता देती हूँ। आपको सोने से पहले सिर्फ एक ड्रॉप्स अपने दोनों बच्चे की जो नाक होती है उसके अंदर डाल देना है, और ये 12 घंटे तक काम करता है। आपके बच्चे की नाक खुली रहेगी, वो आसान अच्छे से सांस ले पाता है। आपने एक बात नोट की होगी, जब आपका बच्चा बीमार होता है, सर्दी जुकाम होता है,
तो वो फीडिंग नहीं कर पाता, वो दूध नहीं पी पाता, क्योंकि बच्चे की जो नाक होती है वो बंद होने लगती है। तो आप क्या करें, अपना ब्रेस्ट मिल्क पिलाने से पहले आपको ये ज़रूर डालना है। आपको आसानी से मार्केट में मिल जाए, आप कहीं से भी ले सकते हैं। नजल सॉल्यूशन है ये नमक का पानी होता है और कुछ भी नहीं है। और ये बड़ों का है और ये छोटों का है, कोई भी यूज़ कर सकता है। छोटे बच्चों के लिए आपको ये ज़रूर रखना चाहिए, चाहे गर्मी हो चाहे सर्दी हो। कुछ नहीं, ये नमक का पानी है, ऐसा नहीं है कि इसके अंदर कोई केमिकल वगैरह है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें, बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है ये। तो गाइज ये थे कुछ ऐसे घर के उपचार जिससे आप बच्चे को सर्दी जुकाम खांसी जो भी आप उसे ठीक कर सकते हैं। जो मैंने पर्सनली अपने बच्चे के ऊपर यूज किए, मैंने वही आपके साथ शेयर की हैं। देखिए वैसे तो बोलते हैं कि कुछ शहद चटा देते हैं या कुछ और भी बोलते हैं, लेकिन मैं इस चीज़ को नहीं मानती, क्योंकि पुराने ज़माने में होता था बच्चों को शहद चटा दे, क्योंकि बच्चे को शहद देना अच्छा नहीं होता। जो बच्चे 1 साल से नीचे होते हैं उनको शहद नहीं देना चाहिए। लेकिन कुछ लोग होते हैं कि बच्चे को पैदा होते ही शहद वगैरह दे देते, लेकिन डॉक्टर इस चीज़ को बिल्कुल मना करते हैं कि बच्चों को शहद नहीं देना। जो पहले के लोग होते हैं उनको नहीं पता था, इसलिए वो दे देते थे। तो आई होप गाइज आपके लिए वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। तो वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करके जरूर जाइए। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि आपको मम्मा और बेबी से रिलेटेड यहाँ पर अच्छी अच्छी वीडियो मिल जाएंगी। तो गाइज फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टेक केयर, बाय बाय।